अगर आपको कब्ज़ का प्रॉब्लम हो, कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम हो या इनकम्प्लीट इवैक्यूएशन ऑफ वेस्ट हो, तो आप एक गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच घी डाल के सुबह खाली पेट पी सकते हैं। रात को 1 गिलास दूध में 1 चम्मच घी डाल के वापस पी सकते हैं। इससे आपका जीआई ट्रैक अच्छे से लुब्रिकेट होता है एंड सारा बॉडी के जो टॉक्सिन्स है वो बाहर निकलने लगता है एंड हैवी मेटल्स जो है वो आपके बॉडी से जल्दी से निकलता है, बिकॉज घी में एक ऐसी प्रक्रिया है, इट हैज़ ब्यूट्रिक एसिड, इट हैज़ दिस गुड फैट विच कैन पुल हैवी मेटल्स आउट ऑफ द बॉडी, जो और कोई चीज़ नहीं कर सकता है।